कर्पूरहारं करुणावतारम। राधे राधे दोस्तों, राधे राधे। तो आज हम कहाँ आए हैं? आज हम आए हैं जटोली शिव मंदिर। तो जटोली शिव मंदिर जो है वो सोलन ज़िले में, क्योंकि सोलन ज़िला जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और ये मंदिर जो आप अभी मैं आपको ऊपर से दिखाऊंगी, अलग सा अद्भुत सा मंदिर है जो कि दक्षिण द्रविड़ शैली में बना हुआ है। और आप सोचेंगे हिमाचल प्रदेश में ऐसा मंदिर, ऐसी स्थापत्य कला का मंदिर कैसे हो सकता है? तो पहले ऊपर से नीचे देखिए, फिर इसके बारे में हम और बताते जाएंगे कि कैसे। देखिए ऊपर से लेके नीचे तक कितना सुंदर लग रहा है। ये है गणेश भगवान पहले खंड में, फिर है शेषनाग भगवान, फिर ऊपर सबसे ऊपर जो है वो है शिव भगवान। चारों तरफ से देखते हैं। सहरं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सरितं नमामि। जटाटवीगलचलं प्रवाह पावितस्त। जटोली शिव मंदिर है, जटोली शिव धाम। वो स्वामी कृष्ण परमहंस ने, वो जो 1950 में यहाँ पर तप करने के लिए आए थे, उन्होंने बनवाया था। 1973 में इसकी उन्होंने नींव रखी थी। फिर ये इसका कार्य चलता रहा और ये 40 सालों में बना। और पर उन्होंने 1983 में समाधि ले ली थी, लेकिन इसका काम चलता रहा और ये बहुत सुंदर बन गया। और कहते हैं कि ये एशिया का सबसे ऊंचा मंदिर है, 111 फीट ऊंचा मंदिर। अंदर तो फोटोग्राफी अलाउ नहीं है, इसलिए आप सब बाहर से देखिए इसको। और मैं अंदर जाके इसके दर्शन करूँगी और मैं भगवान जी से कहूँगी कि हमारे सब भक्तों की मनोकामना पूरी करें। और इसका और भी यहाँ पे सभी देवी देवताओं की मूर्ति है। ये जटोली नाम, तो जटोली जो है जटा, शिवजी भगवान जो थे वो जटाएँ थी उनकी, इसलिए इस मंदिर का नाम जटोली धाम पड़ा। शिवजी भगवान भी यहाँ भ्रमण करने आए थे। हमारा जो देश है वो रहस्यमय मंदिरों का, रहस्यमय जगहों का देश कहा जाता है। उत्सव होते हैं तो यहाँ पे ना कहते हैं कि जब पत्थरों को थपथपाया जाता है तो डमरू की आवाज़ रहती है। आप जानते ही होंगे शिव जी जो उनके हाथ में डमरू हमेशा रहता था, तो क्यों ना थपथपा के देखा जाए। कोशिश कर रही हूँ मैं कि आवाज़ आ जाए, लेकिन चारों तरफ घंटों की आवाज़ है, घंटियों की आवाज़ है, तो उसकी आवाज़ सुनना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन और यहाँ पे एक कुंड भी बनाया था। जब वो जो स्वामी परमहंस जी थे, उन्होंने कुंड का निर्माण करवाया, क्योंकि सोलन ज़िले में पानी की बहुत कमी थी, इसलिए उन्होंने कुंड का निर्माण कराया था। तो अभी हम आगे चलते हैं और मैं आपको ऐसे सोलन ज़िले का पूरा व्यू दिखाती हूँ। वहाँ से ऊपर से सोलन ज़िले में जो पहाड़ियाँ हैं उसका बहुत ही सुंदर व्यू दिख रहा है। यह मंदिर का सारा परिसर नंद परमहंस योगानंद आश्रम लिखा हुआ है यहाँ पे, श्री गंगानंद आश्रम। एक कुंड भी है और कहते हैं वो कुंड जो था उसमें ना अगर आपको स्नान करता है तो उसके स्किन डिजीज, त्वचा रोग जो है वो दूर हो जाए। 83 में उन्होंने, जो महात्मा जी थे, उन्होंने यहाँ पे समाधि ले ली। यहाँ पे उनकी गुफा भी बनी हुई है जहाँ पे उनकी समाधि स्थिल। हमने ये मंदिर देखा, कितना सुंदर था। और यहाँ पे 12 स्फटिक का शिवलिंग है। अंदर फोटोग्राफी अलाउ नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं सकती। तो देखिएगा यहाँ पे एक एक यज्ञशाला देखिएगा, मंदिर देखिए, और जो जग कुंड है, और यहाँ पे भंडारा भी होता है। और ये सोलन से तो ये 5 किलोमीटर की दूरी पे स्थित है, लेकिन जो समय लगता है इसको आने में, आप बस से आ सकते हैं। और आगे आसपास इसके बहुत सारी जगह हैं, होटल्स हैं, वहाँ रुक सकते हैं। और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा यहाँ पे भ्रमण करने में, 1 घंटा इसको आप देख सकते हैं, इसके दर्शन कर सकते हैं। लेकिन जो पहाड़ है वहाँ पे आपको ड्राइविंग करने में या फिर बस से आने पे टाइम तो लगता ही है। आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर, और देखते रहिए, पहाड़ों में घूमते रहिए। तो राधे राधे।